हेलो भाइयों, वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो। सो भाइयों, क्या हाल है आप सभी लोगों के? आई होप कि सब बढ़िया हो गए। तो भाइयों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, यदि आपका फ़ोन यानी आपका जो ये मोबाइल फ़ोन है, आपका डिवाइस है, इसके अंदर आपकी अगर आवाज़ कम आने लग जाए तो उसको आप लोग जो है कैसे फिक्स कर सकते हो। तो भाई यार, यहाँ पर से काफ़ी सारे लोगों का जो फ़ोन होता है वो पुराना होने के बाद उसमें जो है आवाज़ कम आने लग जाती है। तो भाई ज़्यादातर फ़ोनों के अंदर क्या होता है, हमको जो है सिंगल चैनल स्पीकर देखने के लिए मिलता है। जैसे आप लोग ये मेरे पास फ़ोन देख रहे हो, ये मेरा एम का फ़ोन है। यहाँ पर आपके पास किसी भी ब्रांड का फ़ोन हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर ये मैं एम का फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसके अंदर डुअल स्टीरियो स्पीकर हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, एक तो ये नीचे है एंड एक ये ऊपर है। तो यहाँ पर से डुअल चैनल हमको जो यहाँ पर स्पीकर देखने के लिए मिलते हैं। अब भाई इन दोनों ही स्पीकर्स के अंदर ये दिक्कत आ रही है कि इनके अंदर जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा कम आ रहा है। अब भाई यहाँ पर से हम इस चीज़ को कैसे जो है फिक्स कर सकते हैं? तो भाई करना कुछ नहीं है, सिंपली आप लोगों को एक छोटी सी जो है आलपिन ले लेनी है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि कपड़े सिलने वाली सुई ले लेनी है, या फिर आपके पास आलपिन वगैरह हो, सेफ्टी पिन वगैरह हो, उनको आप लोग ले लेना है। ये जो बारीक पिन है, आप लोग क्या करना है, ये जो इनके होल्स दिख रहे हैं यहाँ पर से, किसी किसी फ़ोन के अंदर राउंड वाले होल्स आते हैं एंड किसी किसी के अंदर जो है ऐसे लंबे वाले होल्स आते हैं। तो भैया यार, यहाँ पर से करना कुछ नहीं है आप लोगों को। यहाँ पर से इनमें क्या है, डस्ट वगैरह जम जाती है एंड किसी किसी का जो है पानी में भी डूबने की वजह से जो है ख़राब हो जाता है। तो भाई करना कुछ नहीं है। यहाँ पर से इनके अंदर जो ये डस्ट फंसी होती है, सिंपली इस पतली पिन की हेल्प से इनको जो है यहाँ पर से आपको क्लीन कर देना है। यहाँ पर से आप लोग देख रहे हो, कुछ इस टाइप से जो है आप लोगों को इसके अंदर से डस्ट जो है बाहर निकालनी है। एंड यहाँ पर से आप लोगों को जो है इसका चार्जिंग जैक वगैरह सबको जो है यहाँ पर से क्लीन कर लेना है। अगर भाइयों ज़्यादा ही मिट्टी जम रही है तो आप लोग क्या करना है, यहाँ पर से एक कॉटन लेना छोटी सी, एंड उस कॉटन को जो है सुई के अंदर लगा के फिर साफ़ करना, फिर आपको रिजल्ट और अच्छा देखने के लिए मिलेगा। अभी यहाँ पर से मैं हाल फिलहाल ऐसे ही कर रहा हूँ। यहाँ पर से आप लोगों को बॉटम में जितने भी होल्स दिखते हैं उन सबको जो है यहाँ पर से क्लीन कर लेना है। यहाँ पर से माइक है, इसको भी जो है मैं साफ़ कर लेता हूँ। एंड भाई ज़्यादा अंदर तक इसको जो है नहीं डालना है। अगर आप लोग ज़्यादा अंदर तक डाल दोगे तो ये जो है ख़राब भी हो सकता है। तो बिल्कुल ऊपर ऊपर से जो है आपको क्लीन करना है। यहाँ पर से मैं बिल्कुल ऊपर ऊपर से क्लीन कर रहा हूँ एंड एक बार जो है इसमें फूक मारकर इनको जो साफ़ कर देना है। यार यहाँ पर से आप लोग देख सकते हैं मेरा जो है यहाँ पर से क्लीन हो गया है। एंड भाई यहाँ पर से मैंने टॉप वाले जो स्पीकर हैं इनको भी यहाँ पर से क्लीन कर लेता हूँ। तो भाई यार यहाँ पर से मैंने इसको जो है आगे पीछे सब जगह से जो है क्लीन कर लिया है। तो फर्स्ट आप लोगों को जो है ये वाला मेथड ट्राई करना है। एंड भाई अब यहाँ पर से सेकंड पर आप लोगों को क्या करना है, सेकंड में आप लोगों को जो है अपना प्ले स्टोर ऐप जो है ओपन कर लेना है। एंड यहाँ पर से आ जाना है आपको सर्च बार पर, एंड सर्च बार पर आप लोगों को आकर सर्च करना है स्पीकर क्लीनर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, सेम ऐसे ही आप लोगों को सर्च करना है। एंड यहाँ पर जो फर्स्ट एप्लीकेशन आएगी स्पीकर क्लीनर वॉल्यूम बूस्टर, इसके ऊपर आपको क्लिक करके इसको जो है इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पर से मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है। अब यहाँ पर से मैं इसको करता हूँ ओपन। यहाँ पर भाई कुछ ऐसा इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऑटो क्लीनर, मैनुअल क्लीनर, वाइब्रेट क्लीनर। तो यहाँ पर से इसको जो है वॉल्यूम को यहाँ पर से फुल हाई पर कर लेंगे एंड यहाँ पर हम ऑटो क्लीनर पर जो है क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पर आप लोगों के सामने आता है फ्रंट एंड ईयर। तो यहाँ पर से हम जो है फ्रंट वाले स्पीकर को यहाँ पर से क्लीन करते हैं। तो यहाँ पर से कुछ ऐसी बीप जैसी जो है साउंड आएगी एंड वो जो है आप लोगों के स्पीकर है इसके अंदर जो है एक वाइब्रेट क्रिएट करेगी। एंड जो वाइब्रेट क्रिएट होगी उसी से जो है आप लोग इसके अंदर जो भी डस्ट पार्टिकल्स वगैरह होंगे वो बाहर निकल जाएंगे। तो भाई यहाँ पर से हमने फ्रंट वाला कर लिया। अब ईयर वाला भी हम यहाँ पर से क्लीन करते हैं। तो आप लोगों को ये जो है फुल 100% पर कर देना है। यहाँ पर से मैंने ऑलरेडी पहले भी कर रखा है। एंड भाई जब आप लोगों का ये प्रोसेस हो जाए उसके बाद आप लोग क्या करना है, एक बार जो अपना फ़ोन है उसको जो है बढ़िया से रीसेट कर देना है। तो यहाँ पर से आप लोग पावर ऑफ, रीबूट कुछ भी कर सकते हो। तो यहाँ पर से मैं कर देता हूँ सिंपल इसको रीस्टार्ट। तो भाई यहाँ पर से जो मेरा फ़ोन है वो रिस्टार्ट हो गया है। एंड यहाँ पर जो मैं आप लोगों को जो है साउंड टेस्ट करा देता हूँ इस फ़ोन का। तो यहाँ पर से मैं कोई भी नॉन कॉपीराइट सॉन्ग लगा देता हूँ। तो भाई देख सकते हैं यहाँ पर से जो मेरे स्पीकर्स की साउंड क्वालिटी कितनी ज़्यादा जो है इंप्रूव हो गई है। यहाँ पर से पहले बहुत कम साउंड आ रहा था एंड अब जो है काफ़ी अच्छा जो है साउंड दे रहा है यहाँ पर से ये फ़ोन। तो भाई कुछ इस टाइप से जो है आप लोग भी अपने मोबाइल डिवाइस के जो स्पीकर्स हैं उनको जो है सही कर सकते हो। तो भाई आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी एंड आपके लिए हेल्पफुल भी रही होगी। तो भाई यार मैं मिलता हूँ आपको इसी की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।